Hello and good morning to all my dear friends. Welcome to my YouTube channel HVAC Healthy Environment. तो दोस्तों आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि हमें HVAC सिस्टम्स की आवश्यकता या नीड्स कब पड़ती है और क्यों पड़ती है। तो फ्रेंड्स मैं बताता हूँ कि गर्मी के सीज़न में अगर हम ठंडी का एंजॉयमेंट करना चाहें या फिर ठंडी के मौसम में हम गर्मी का एंजॉयमेंट करना चाहें या फिर कंफर्ट टेम्परेचर का एंजॉय करना चाहें तो हमें HVAC सिस्टम्स की ज़रूरत पड़ती है। तो फ्रेंड्स बहुत सारे कंपोनेंट्स को मिलाकर HVAC सिस्टम्स हमारा बनता है। तो इस HVAC सिस्टम्स में जो कंपोनेंट्स होते हैं उसमें सबसे पहला जो कंपोनेंट्स होता है उसे फर्नेस या एयर हैंडलर हम लोग बोल सकते हैं। दूसरा जो होता है वो होता है हीट पंप एंड तीसरा थर्मोस्टेट, चौथा डक्ट वर्क एंड वेंटिलेशन सिस्टम्स, पांचवा एवापोरेटर कॉइल एंड कंडेंसर कॉइल। एवापोरेटर कॉइल को ही हम लोग कूलिंग कॉइल भी कहते हैं, ठीक है। और छठा जो होता है वो SEER यानी सीजनल एनर्जी एफिशिएंसी रेशियो। ये रेशियो ऐसा है कि ये जितना ज़्यादा रेशियो होगा उतना ही ज़्यादा यानी प्रोडक्ट का जो है वो कैपेसिटी होता है। सेवेंथ हो गया HSPF यानी हीटिंग सीजनल परफॉर्मेंस फैक्टर एंड लास्ट वन इज कंप्रेसर। Compressor is also one of the most important component of any HVAC systems. Okay, so thank you so much for watching my this video, friends.